तो आज हमारे पास डेल का लैपटॉप आया है। कस्टमर का कहना है कि विंडोज़ 7 जो डाला है बहुत स्लो चल रहा है, तो हमें इसमें SSD अपग्रेड करके विंडोज़ 10 डालना है। तो हम आज आपको बताएंगे कि विंडोज़ 10 SSD अपडेट करके कैसे डालना है। तो हम सबसे पहले बंद कर लेते हैं। सबसे पहले हम बैटरी को डिसेबल करेंगे। इसके बाद हम हार्ड डिस्क को रिमूव करेंगे। हम हार्ड डिस्क को कैडी के थ्रू लगा के ओपन कर लेंगे। फिर हम इसमें SSD डाल देते हैं, जो कि कस्टमर ने बोला है हमको SSD अपडेट करना है करके। तो हम SSD डाल के बैटरी लगा लेते हैं। अब हम इसमें विंडोज़ 10 इंस्टॉल करते हैं। तो दोस्त हम ऑन करते हैं सिस्टम अपना और F12 बूट मेनू में जाकर पेन ड्राइव को सिलेक्ट कर लेते हैं। पेन ड्राइव को सिलेक्ट करने से हमारा विंडोज़ का लोगो ओपन हो गया। और इस प्रकार हमारा विंडोज़ 10 इंस्टॉल होने जा रहा है। ये विंडोज़ सेटअप दिखा दिया है हमको। तो हम इसको नेक्स्ट कर देते हैं। ये US हमारा विंडोज़ का। अब इसको हम इंस्टॉल नाउ कर देते हैं। विंडोज़ सेटअप दिखा दिया यहाँ। ये हमारा लाइसेंस अगर होगा तो हम लाइसेंस भी डाल सकते हैं। फिलहाल तो हम लोग पैरेटेड डाल रहे हैं। तो आइडेंटिफाई प्रोडक्ट की हम यहाँ आइडेंटिफाई प्रोडक्ट की करके नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ हमको विंडो सेटअप पूछ रहा है कि कौन सा बीट पे डालना है अपने को। होम डालना है, वर्जन डालना है, एजुकेशन डालना है, प्रो डालना है। तो हम चले जाते हैं प्रो में, प्रो 64 बिट में, और हम नेक्स्ट कर देते हैं। अब हमें टर्म एंड कंडीशन एंड लाइसेंस पूछ रहे हैं, तो हम एक्सेप्ट कर देते हैं। तो आई एक्सेप्ट हो गया। स्पेस दबा के हम इसको एक्सेप्ट कर सकते हैं और हम नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ ग्रेड का ऑप्शन दिया है और एक कस्टम का, तो हम अपग्रेड करेंगे नहीं ऑनलाइन, तो हम कस्टम से डाल देते हैं। अब यहाँ हमारा पार्टीशन पूछ रहा है, तो हमारा SSD जो है पूरा हम पहले इसको डिलीट कर लेते हैं, जो भी डाटा होगा, ताकि वो सब ख़त्म हो जाए इसमें। अब हम इसको न्यू कर लेते हैं। न्यू करके अप्लाई कर लेंगे, ओके कर लेंगे। और ये हमारा पार्टीशन बन गया है। अब हमारा पार्टीशन बनने के बाद हम इसको फिर से नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ हमारा विंडो इंस्टॉल होना शुरू हो गया है जी। 0% गेट फाइल्स रेडी टू इंस्टॉलेशन 0%। इस प्रकार हम विंडोज़ 10 डेल लैपटॉप में SSD अपग्रेड करके डाल सकते हैं। SSD डालने का फ़ायदा है दोस्तों क्यों कि इसमें ये फास्ट बूट भी होता है और चलने में स्मूथ चलता है। ये देखो स्पीड हर सेकंड में एक पड़ रहा है। 8, 9, 10।
फिर 69, 70, 71, 72, 73, 74, ये हमारा 100% कंप्लीट हो गया है। ये विंडोज़ नीड टू रिस्टार्ट टू कंटिन्यू। अब एक बार रिस्टार्ट होगा ऑटोमेटिक और उसके बाद ये ओपन होगा का सेटअप। ये हमारा विंडो 10 इंस्टॉल हो रहा है। अब ये हमारा विंडो स्टार्ट हो गया। अब ये हम यूनाइटेड स्टेट्स से आगे बढ़ते हैं। यस, जस्ट ए मोमेंट। हमें यूएस कीबोर्ड लेआउट चाहिए या इंडिया, तो हम यूएस को सिलेक्ट कर लेते हैं।
अभी हमको पूछ रहा है कि इंटरनेट से जोड़ना है क्या, तो हम आई डोंट हैव इंटरनेट। अभी फिर कंटिन्यू विथ लिमिटेड सेटअप में बाद में हम और सेटिंग करके हटा सकते हैं। हमारा जेसी से नाम है तो जवाहर कंप्यूटर का डाल देते हैं। जेसी सिलेक्ट करके जेसी जो कि हम जवाहर कंप्यूटर लिखते हैं, नेक्स्ट कर लेते हैं। पासवर्ड फिलहाल नहीं डालते हैं। मोमेंट यस एक्सेप्ट ऑल सर्विस। हमें अभी अपना लैपटॉप टर्न ऑफ नहीं करना है, नहीं तो हमारा विंडोज़ क्रैश होने का डर है। हम थोड़ा देर में बस हम विंडो 10 पे पहुंच जाएंगे अपने। ऑलमोस्ट अब हम विंडोज़ 10 में ओपन हो गए हैं। तो हम यहाँ अपना सिलेक्ट ग्रुप आइकॉन ला लेते हैं, जो कि इससे आएगा। हाँ, थीम से मिला के थीम्स चेक कर सकते हैं। बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। इस प्रकार हमारा विंडोज़ 10 इंस्टॉल हो गया है इस लैपटॉप में। दिख रहा है।